इसके लिए ये पक्का काम कर दिया हमने। हाँ अब ये दो होनी चाहिए जुगाड़ लगा दिया पक्का। जब तक गड्डी रहेगी क्लिप पर देने बाद नहीं आएगी। फिटिंग होगी पूरी ठीक है उसके बाद ये टायर है ओके क्या चलेगा यार ना ये पक्का बंद ठीक है तो क्या बंद ठीक है अच्छा ठीक है वीडियो